ये कहानी है शाका की, जो अपना गांव छोड़कर शहर जाता है ताकि कुछ पैसा कमाकर घर भेज सके। शाका को एक अच्छी कंपनी में नौकरी मिल भी जाती है और हर महीने वो अपने घर पैसा भेजता है। लेकिन एक दिन शाका को जुगनू का फोन आता है जो कहता है, शाका हम बर्बाद हो गए हैं। इस पर शाका कहता है, क्या हुआ बाबा? जुगनू कहता है, शाका, गांव में कालिया डॉन आया था और गांव में सब कुछ तबाह करने के बाद गांव के सभी जवान लड़कों को अपने साथ कैदी बनाकर चला गया, जिसमें तुम्हारा भतीजा भी है। ये सुनकर शाका तुरंत गांव के लिए निकल पड़ता है। शाका जुगनू से मिलता है और कहता है, तुम फिक्र मत करो, मैं जोजो और बाकी सबको वापस ले आऊंगा। फिर शाका कालिया डॉन की तलाश में निकल पड़ता है। दूसरी तरफ कालिया सबको कोयले के काम पर लगा देता है। जो आवाज उठाता है उसे खूब पीटता है। जोजो दिल में कहता है, मेरा भाई शाका जरूर आएगा। शाका की मुलाकात बशीरा से होती है, जिसका गांव भी कालिया डॉन ने बर्बाद कर दिया था। वो शाका को कालिया के अड्डे और कोयले की जगह के बारे में बताता है कि कालिया डॉन ने पूरी एक गैंगस्टर की आर्मी बना रखी है, जिसे पार कर कालिया डॉन को मारना मुश्किल है। ये सुनकर शाका बशीरा से कहता है, क्या पुलिस कुछ नहीं करती? इस पर बशीरा कहता है, यहाँ कालिया डॉन का राज चलता है, यहाँ पुलिस का आना बेकार है। एक बार एक पुलिस ऑफिसर चढ़ीलाल अपनी फोर्स लेकर कालिया के एरिया में गया था। कालिया ने उसे भी पकड़कर अपना बंदी बना लिया। ये सब सुनने के बाद शाका खुद मजदूर बनकर वहां जाने का सोचता है। तो क्या शाका अपना भाई जोजो को बचा पाएगा? देखिए अगले पार्ट में।